सब्सक्राइब करो टेक्निकल अनबॉक्सिंग को। बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। अनबॉक्सिंग चैनल आज आपके लिए लाया हूँ लुइस क्रोन का क्लासिकल वॉच अनबॉक्स करने के लिए। इसका रिव्यू स्पॉन्सर्ड किया गया है लुइस क्रोन की तरफ से। आज ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है क्योंकि आज मैं छोटा सा रिव्यू करने वाला हूँ। ये लुइस क्रोन का छोटा सा वॉच, इसकी प्राइस है लगभग मार्केट में 1000 रुपीज़, जो आपको इंडिया में अवेलेबल नहीं मिलेगा। इसको चाइना से एक्सपोर्ट कराना पड़ेगा। इसके लिए अगर आपको ये वीडियो में पार्टिसिपेट करना है तो वीडियो लास्ट तक देखिए, जिसमें मैं आपको टर्म्स कंडीशन बताऊंगा। जैसे आप सब कुछ देख सकते हैं, वॉच का बेहतरीन डिज़ाइन, फुल मेटल है, वाटरप्रूफ है, देख सकते हैं आप। इसमें डेट टाइम सब है। अंडर 1000 रुपये है। लुइस क्रोन ट्रस्टेड कंपनी है। इंडिया में बहुत जल्दी लुइस क्रोन लॉन्च कर देगा। जैसे कि आप सब देख रहे हैं, प्रीमियर क्वालिटी का वॉच है, एकदम मस्त बनी हुआ है, तो पर भी एकदम प्रीमियर क्वालिटी की वॉच है। बैक की बात करें तो फुल मेटल है, लुइस क्रोन की ब्रांडिंग है, वाटरप्रूफ है और इसमें एक ही स्लॉट मिल जाएगा आपको टाइम चेंज करने का। फोकस, जैसे कि आप सबको ये वीडियो अगर पसंद है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं एक छोटा एक रिव्यू वॉच का करने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अगर आपको ये वॉच गिव में पार्टिसिपेट करना है तो आपको कमेंट करना है। आपको मैं रैंडमली कमेंट से पिक करूँगा और आपका ईमेल एड्रेस लेके आपसे कांटेक्ट करके आपके घर तक ही मैं शिपिंग कर दूँगा। Thanks for watching my video.